यार ये तो ट्रेन चलाएगा। ट्रेन रुक रही है, ट्रेन रुक क्यों नहीं है? जो बंदा ट्रेन को चलाता है उसको ही मैंने खत्म। ऑन द ट्रैक 1 2 3 मैं भी मर सकता हूँ। कुछ नहीं हुआ, खत्म ही सटक लिया। मैं इसका बाजी का दुकान चला रहा हूँ। आई एम सॉरी। 1 2 3 बाय बाय। देखा गाइस, सब फल फूट गए, बस एक फल बच गया, रत्नागिरी का हापुस। अरे रत्नागिरी के आम की बात ही निराली है माधवी। तुम लोग को लग रहा होगा कि मैंने हार मानी, लेकिन मैं हारने वालों में से नहीं हूँ। मेरे पास ना ये बड़ी गाड़ी है। ओके, अब देखो मैं क्या करने वाला हूँ।